एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। और आप देख पा रही है एचएफ डीलक्स की बाइक है। और ये हमारा जो सेल्फ है, सेल्फ में किस तरीके से आवाज़ करता है वो मैं आपको सुनाता हूँ। काफ़ी ख़राब आवाज़ कर रहा है, तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे वही मैं आपको बता रहा हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको साउंड सुना दूँ। देखिए, मैं यहाँ से सेल्फ मार रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ से हम सेल्फ दबाएँगे तो आवाज़ आप सुनिएगा कैसा करता है। यानी कि बहुत ही ज़्यादा सेल्फ आवाज़ कचर कचर की करती है। देखिए, ठीक है। फिर से मैं आपको सुना दूँ 2-3 बार। यानी क्या क्या की आवाज़ करती है, यानी काफ़ी बुरी आवाज़ कर रही है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। आपको क्या करना है, ये 3 स्क्रू है इसके अंदर, ठीक है। एक ये हो गया, दूसरा ये है, तीसरा ये है, ठीक है। उसके बाद आपको खोलना है ये वाला 8 का, और उसके बाद ये वाला 2 8 का 3 स्क्रू वाला खोल लेना है, ठीक है। उसके बाद फिर मैं अंदर दिखाता हूँ आपको। अभी अब चलिए मैं इसे बाहर करता हूँ, ठीक है। और बाहर करना है, पूरा आपको नहीं खींचना है। देखिए, यहाँ पर मैंने खोल दिया है। यानी कि कार्बन वगैरह तो हमारा ठीक है, जब भी तो हमारा सेल्फ चल रहा है, ठीक है। और अब मैं दिखा देता हूँ ये मेन चीज़ जो है, इसका प्रॉब्लम देख पा रहे हैं। ये जो हमारा रोटर है, ठीक है, ये जो रोटर है, रोटर के अंदर यहाँ पर आपको ग्रीस डालना है, ठीक है। कि मैं आपको अच्छे से बता दूँ, इसके अंदर, ठीक है, यहाँ पर आपको ग्रीस डालना है या और इसके ऊपर भी डालना है। अब मैं यहाँ पर ग्रीस डालकर इससे क्या होता है दोस्तों, इसी से हमारा आवाज़ करता है, क्योंकि ये काफ़ी हमारा जाम हो जाता है। और कभी कभी हमारा बेरिंग भी जाम होता है अंदर का। तो पहले मैं इतना ही करके आपको दिखाता हूँ। चलिए मैं अब इसे लगा देता हूँ। ठीक है, अब हम 2 बोल्ट पहले टाइट करके फिर स्टार्ट मारकर चेक कर लेते हैं कि कितना आवाज़ हमारा बंद हो पाता है, ठीक है। तो पहले 2 टाइट कर दूं। 2 टाइट कर दिया। अब मैं सेल्फ मारता हूँ। तो अब मैं इसको स्टार्ट मारता हूँ और आपको आवाज़ सुनाता हूँ। सुनिए आवाज़। फिर से मैं आपको सुना दूँ, ठीक है दोस्तों। काफ़ी अच्छा हमारा मतलब आवाज़ हो गया इसका सेल्फ का। और हमें ना बेरिंग बदलना पड़ा, ना कुछ करना पड़ा। अब मैं इसे फुल टाइट कर देता हूँ। और आपके साथ भी अगर इस तरीके से आए प्रॉब्लम, तो आपको भी इसी तरीके से करके सॉल्व कर देना है, जो कि आपको कोई तरह की दिक्कत नहीं होगा। और ना ही सेल्फ में ज़्यादा हमें मेहनत करना पड़ा। मात्र ये बाहरी स्क्रू जो है 3 इसे ही हमने खोला, और 2 8 का बोल्ट, और ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब मैं फिर से आपको मारकर दिखाता हूँ सेल्फ, ठीक है। यहाँ से अब बंद कर लिया। अब मैं इसे फिर से आपको स्टार्ट मार के दिखाता हूँ, ठीक है। यानी कि हमारा आवाज़ बिल्कुल ही बंद हो गया, कोई तरह का दिक्कत नहीं हुआ। और फिर से मैं आपको सेल्फ मारकर दिखाता हूँ। देख पा रहे दोस्तों, इतना अच्छा काम आपको कोई नहीं बताएगा जो मैंने आपको बताया। काफ़ी आसान ट्रिक है, आपको कोई तरह की दिक्कत नहीं होगा। मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मेरे चैनल पे इसी तरह का वीडियो आते रहता है। जब तक के लिए थैंक्स। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।